Good morning, children. In our today's class of maths, we are going to learn chapter number 2, counting in groups. Now, what's the meaning of counting in groups? Counting in groups means group mein kuch bhi diya hua hai, hum usko turn by turn count karte jaate. For example, I show you some chalks are there in my hand. Here are some chalks, they are in group. Now we will count 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 and 9. कैसे किया हमने काउंटिंग? ग्रुप में था, एक एक करके हम काउंट करके गए. Now chapter name is counting in groups. But इसमें कुछ अलग तरीके से हमको काउंट करना है. Now open your this workbook. Chapter number 2, page number 14. Pay attention on question number 1. I'm just reading it. Pay attention in your textbook that I'll show you in smartphone also, but I want to explain you something. Question number 1 says, count and add horizontally as well as vertically. Question kehna hai, count karo aur add karo horizontal way mein aur vertical way mein. Can anyone tell me what the horizontal word means and vertical word means? I'll show you. Pay attention on the board. Pay attention on the board. Horizontal. Horizontal. Vertical. क्या बोलेंगे इसे हम? Horizontal. Vertical. आप बोलोगे मैं horizontal होता क्या है? Horizontal way it means आपने UKG में standing, LKG UKG में standing में SAT में सीखा है ना? So horizontal means sleeping line के pattern में हमको add करना है. Horizontal means sleeping line के pattern में हमको add करके show करना है. And vertical means हमको standing line के way में add करके show करना है. Vertical means हम इस way से add करते जाएंगे and horizontal means हम इस way से add करके answer लिखेंगे. किसी भी चीज को हम count करके add करेंगे horizontal में तो हम इस तरीके से present करेंगे और vertical में अगर हमको show करना है तो हम standing line के way में present करेंगे. Now I will show you some example how we will add. Attention on the board. Now what I have did? यहाँ पे balls draw किए हुए हैं और यहाँ पे stars draw किए हुए हैं. No need to take textbook in your hand. Please pay attention. एक बार आपको अच्छे से समझ में आएगा तो यह कोई game की तरह लगेगा and we will do fun also in this manner. Okay? Now pay attention. How many balls are there? There are balls in a group. Group में दिया हुआ है. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. आप बोलोगे मिस 7 balls है इधर आप 7 लिख दो. नहीं. What the question says? Count and add. Count करो फिर add करो horizontal way में and vertical way में. First हमको बोला गया horizontal. What I said? Horizontal means sleeping line के pattern में and vertical means standing line में. Now first we will count the first line. कितने balls हैं? 1, 2, 1 and 2. फिर हमने क्या किया यहाँ पे? 2 लिख दिया. काउंट किया तो कौन सा वर्ड बोला जा रहा है? एड. एड मीन्स प्लस. एड मीन्स प्लस. देन अगेन वी विल काउंट 1, 2 and 3. हमने काउंट करके 3 लिखा. अगेन एड. हाउ मेनी बॉल्स? 1 and 2. व्हाट आई डिड? पहले हमने ऊपर वाली लाइन में जो बॉल से काउंट किया 1, 2. फिर एड 1, 2, 3. Add 1, 2 is equals to how many? We will use our fingers now. बेटा देखो ये हमारे फिंगर हमारी फिंगर्स हैं. Each finger में 3 parts हैं. हमको इस तरीके से counting सीखनी है. 1, 2, 3. 1, 2, 3 है ना. 3 boxes हैं तो 3 का table तो आपको सबको easily याद हो गया होगा. तो देखो 1, 2, 3 तो ये क्या होगा? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. ठीक है. तो अभी हमको कैसे ऐड करना है?
हमको यहाँ तक काउंट करना है, 1, 2, 3, 4, 5, 6 and 7, तो हमारा आंसर क्या आएगा, 7। और आपको एक दूसरा पैटर्न भी बता सकती हूँ मैं काउंट करने के लिए, 2, 1, 2, फिर बोला जा रहा है 3, यानी हमारा 3 है तो 3, 4, 5, जहाँ पे हम स्टॉप करें 2 के बाद क्या आता है 3, तो ये तो नंबर 3 लिखा हुआ है इसीलिए नहीं, 2 के बाद क्या आता है 3, और हमको कितनी फिंगर्स काउंट करनी है, 3 फिंगर्स मोर, तो मीन्स 2 के बाद 3, 4, 5, ठीक है 5 हो गया। अब और 2 पेंस काउंट करना है, हम और 2 फिंगर्स लेंगे 5 के बाद 6 and 7। जो भी पैटर्न आपको फॉलो करना है, अगर आपको ये बॉक्सेस वाला पैटर्न इजी लगता है या फिंगर वाला इजी लगता है, इज योर विश, ठीक है। तो व्हाट वी डिड, वी डिड द पैटर्न ऑफ हॉरिजॉन्टल, नाउ व्हाट वी विल डू द पैटर्न ऑफ वर्टिकल, वर्टिकल मींस स्टैंडिंग लाइन, नाउ 1 and 2 वी विल काउंट देम राइट, 2 देन प्लस, मैम ये जब वर्टिकल है तो स्टैंडिंग टाइप आएगा, हमको इस पैटर्न में लिखना है, देन 1, 2 and 3 इज राइट, 3 हो गया, देन अगेन ऐड 1 and 2 राइट, 2 हो गया, ठीक है। नाउ हम इसको ऐड करेंगे, कैसे ऐड करेंगे, 2, 2 plus 3 यानी कि 3 को हमको ऐड करना है, तो 2 के बाद क्या आता है 3, 4 and 5, 5 हो गया, और हमको 2 ऐड करना है 6 and 7, यार आल्सो द सेम आंसर हमेशा सेम होगा, जो वर्टिकल का आंसर होगा वही हॉरिजॉन्टल का होगा, बट पैटर्न डिफरेंट है, यहाँ पे हमने स्लीपिंग लाइन का पैटर्न फॉलो किया है और यहाँ पे हमने स्टैंडिंग लाइन का पैटर्न फॉलो किया है, क्लियर है। नाउ वी विल टेक अनदर एग्जांपल आल्सो, ओके, नाउ फर्स्ट वी विल डू हॉरिजॉन्टल एज द क्वेश्चन सेज, 1, we will count 1, 2, 3, 4, हम क्या कर देंगे यहाँ पे 4 को लिख देंगे, 4, add, add means plus, then 1, 2, 3, you will write 3, add means plus, you will write 1, 2, है ना easy, now count करो आप लोग, 4 plus 3 plus 2 क्या होता है, जल्दी come on, how you will count, 4 के बाद क्या होता है 5, but कितने counts करने हैं, 3 counts करने हैं, 4 के बाद 5, 6 and 7, 7 हो गया, अगेन 2 काउंट्स करने हैं 8 and 9, व्हाट विल बी आंसर 9, दैट वर्टिकल पैटर्न विल बी 1, 2, 3, 4 प्लस 1, 2, 3 प्लस 1, 2, है ना इजी, काउंट करोगे आंसर विल बी सेम, यू गॉट माय पॉइंट, ये मैम ने आपको बताया कैसे प्रेजेंट करना है। नाउ आई विल शो यू चैप्टर नंबर 2 क्वेश्चन नंबर 1 ऑन स्मार्ट बोर्ड, पे अटेंशन, नो नीड टू टेक वर्कबुक इन योर हैंड, पहले सीख लो अच्छे से, मजा आएगी, देन यू डू बाय योर ओन। नाउ यू नो माई थिंग दिस इज स्मार्ट बोर्ड ओनली, व्हाट आई टॉट यू काउंटिंग इन ग्रुप्स, मैंने आपको हॉरिजॉन्टल का मीनिंग बताया, एज वेल एज वर्टिकल का भी मीनिंग आपको मैंने बताया, ठीक है। नाउ पे अटेंशन ऑन दिस फिगर, क्या है ये बॉल्स 1, सो इधर क्या लिखा हुआ है 1, देन व्हाट इज इट, हमें काउंट फर्स्ट, हमने काउंट किया 1 ही है, देन एंड ऐड, ऐड मींस प्लस, हमने प्लस का साइन ले लिया, देन अगेन वी विल काउंट 1 and 2, सो यहाँ पे 2 लिखा हुआ, अगेन ऐड, तो हमने प्लस का साइन ले लिया, देन 1, 2 and 3, फिर हमने 3 लिख दिया, देन वी हैव टू काउंट, हाउ यू काउंट 1, 1 के बाद हमको कितने काउंट करने, 2 काउंट करने, तो 1 के बाद क्या आता है 2 and 3, ठीक है, अगेन वी हैव टू काउंट 3, 3 के बाद 4, 5 and 6, हियर इट इज अवर आंसर 6। नाउ इस पैटर्न को हम क्या बोलेंगे, वर्टिकल पैटर्न, वर्टिकली हमने ऐड किया है, हॉरिजॉन्टली मींस स्लीपिंग पैटर्न में ऐड करना है, सो इन द सेम मैनर जैसे हमने इसको ऐड किया था 1, वी हैड रिटन 1 ओवर हियर, दैट ऐड प्लस का साइन आएगा, 1, 2, वी हैड रिटन 2, अगेन ऐड का साइन मींस प्लस, देन 1, 2 and 3,
हमने यहाँ पे थ्री फिगर लिख दिया, तो हमारा आंसर इधर भी सेम ही आएगा, आंसर शुड भी सेम। ऐसे नहीं इधर सिक्स आया इधर काउंटिंग मिस्टेक की होगी, अगर अलग आ रहा है तो काउंटेड प्रॉपरली। दिस इज द पैटर्न वी कॉल वर्टिकल एंड दिस इज द हॉरिजॉन्टल। ये तो आपको एग्जाम्पल टेक्स्ट बुक में दिया हुआ है पेज नंबर 14 पे। नाउ वी विल डू दिस वन, पे अटेंशन। फर्स्ट वी विल काउंट वर्टिकली, हियर इट इज 1 and 2। तो हम क्या करेंगे यहाँ पे 2 लिख देंगे, एड, एड मीन्स प्लस, सॉरी प्लस देन 1, 2 and 3, वी विल राइट 3, देन 1, 2, 3 and 4। इस पैटर्न को क्या बोलेंगे, वर्टिकल। चलिए काउंट ना, 2 के बाद क्या आता है, 3 आता है, बट इधर फिगर क्या लेता हूं मैं 3, तो मैं 3 फिंगर्स रेज कर ली। अब 2 के बाद क्या आएगा, 3, 4 and 5, 5 आया, अब हमको कितने ऐड करने हैं, 4, तो 5 के बाद क्या आता है, 6, 7, 8 and 9, तो व्हाट विल बी आवर आंसर, 9। ये क्या हो गया, वर्टिकल पैटर्न। नाउ वी विल फॉलो हॉरिजॉन्टल। मैंने आपको क्या बताया, हॉरिजॉन्टल मींस स्लीपिंग लाइन को याद रखने का। नाउ 1 and 2 वी विल राइट 2 ओवर हियर, देन ऐड अगेन, ऐड का मतलब आपको मैंने बताया है प्लस, देन 3, 1, 2 and 3, सेम ही है बेटा, कुछ कंफ्यूज होने की जरूरत नहीं है। 1, 2, 3 and 4 अगेन वी विल ऐड 4, इसको भी हम काउंट करेंगे तो भी हमारा आंसर सेम ही आएगा। ऐसे नहीं कि आपने इधर 9 लिख लिया तो इधर नहीं लिखोगे, नहीं, आपको इधर भी आंसर लिखना है और इधर भी लिखना है, एंड यू हैव टू पुट इज इक्वल्स टू साइन आल्सो, इट इज कंपलसरी। नाउ मूविंग टुवर्ड्स आवर नेक्स्ट, सॉरी नाउ shall we go with stars, printing stars, here are, now, कौन सा pattern follow करें, horizontal के vertical, कोई भी कर सकते हो, अभी हम पहले horizontal करते हैं, right, shall we count, 1, 2, 3, हमने क्या लिखना है, 3, add means, again count, for plus, sorry, then again count करेंगे, 1, 2, 3 and 4, यहाँ पे क्या लिख दिया हमने, 4, अगेन एड, एड मीन्स प्लस, 1, 2, 3, 4 and 5, प्लस कर देंगे हम 5, काउंट करें हम 3 plus 4 plus 5 को, 3 तो है ही, हमको 4 को काउंट करना है, तो 3 के बाद 4, 5, 6 and 7, 7 आया, अगेन हमको क्या प्लस करना है 7 में, 5 प्लस करना है, 8, 9, 10, 11 and 12, so our answer will be, पहले इज इक्वल्स टू की साइन लगाएंगे, फिर 12 लिखेंगे। ये क्या था पैटर्न, हॉरिजॉन्टल। अब इसी में से वर्टिकल करेंगे, आई शो यू वन मोर एग्जांपल, 1, 2 and 3, अगेन वापस इस स्टार्स को काउंट करेंगे, 1, 2, 3, 4 प्लस 4, देन 1, 2, 3, 4, 5 वापस प्लस करेंगे और 5 लिख देंगे, ठीक है, इज इक्वल्स टू क्या आएगा आंसर हमारा, आंसर भी सेम, ठीक है। सो इधर मैंने क्या सिखाया, वर्टिकली प्लस करना और हॉरिजॉन्टल प्लस करना इजी है, बहुत इजी है बेटा। अभी ये पेज 14 पे क्वेश्चन नंबर 1 है हमारा, देन ये हो गया क्वेश्चन नंबर 1, नाउ हियर इट इज आवर क्वेश्चन नंबर 2, काउंट इन ग्रुप्स एंड ऐड। ये तो बहुत इजी है कि हमको ग्रुप में काउंट करना है, ये ग्रुप में देखो अलग अलग बना हुआ है, इस एक ग्रुप में कितने बॉन्ड्स हैं, 1, 2, 2 लिख दिया, देन ऐड का साइन मींस प्लस अगेन, देन ग्रुप है 1, 2 वापस 2, 1, 2 वापस 2 एंड 1, 2 अगेन 2, प्लस प्लस क्यों किया है, क्योंकि ऐड किया है, पहले ग्रुप को काउंट करो
वन मस्ट बी डन एज एन एग्जाम्पल। एग्जाम्पल के तरीके से ये आपको एक दिखा हुआ है। अब एक हम करेंगे, ठीक है, हम कौन सा वाला करें, चॉकलेट्स वाला करते, कितना मस्त है, इसमें खानी नहीं है, काउंट करनी है। ओके, नाउ इस ग्रुप में कितनी चॉकलेट्स दी हुई है, टू। नाउ इन दिस ग्रुप हाउ मेनी चॉकलेट्स आर देयर, वन एंड टू। यस, अगेन इस ग्रुप में वन एंड टू। इफ यू सी होल द ग्रुप, सब ग्रुप में ऑलमोस्ट हमको टू ही दिख रही है, बट जरूरी नहीं है कि हर ग्रुप में टू ही होगा या पर्टिकुलरली थ्री होगा। वी हैव टू काउंट ईच एंड एवरी ग्रुप, बट इट इज गिवन इन अ इजी फॉर्म, इसीलिए मैम आपको बोल रही है कि इधर हर ग्रुप में टू टू चॉकलेट्स है। तो काउंट एंड एड इन अ ग्रुप का मतलब कि ग्रुप में जो दिया हुआ है, पहले क्या दिया हुआ है ग्रुप में, वन एंड टू, राइट, टू, देन एड मींस प्लस, प्लस टू, प्लस टू, कितने ग्रुप दिए हुए हैं यहाँ पे, कैन यू से दैट, काउंट, वन टू थ्री फोर फाइव सिक्स सेवन एट एंड नाइन, नाइन ग्रुप्स हैं, नाइन के नाइन ग्रुप्स हैं, कितनी चॉकलेट्स हैं, टू। तो हम टू से कितनी बार लिखेंगे, नाइन टाइम्स फोर, दिस इज फिफ्थ ग्रुप, दिस इज सिक्स्थ ग्रुप, एंड दिस इज सेवन, this is 8, and here comes 9th group is equals to, box में हमको आंसर लिखना है। और मैंने आपको पहले भी बताया कि जरूरी नहीं कि इस बॉक्स में 2 है तो इस बॉक्स में भी 2 होंगी, इस बॉक्स में भी 2 होंगी, ये तो हमको इजीली दिया गया है, ठीक है। हमको ग्रुप को अच्छे से देखना है, काउंट करना है। सो नाउ वी विल काउंट, 2 प्लस 2 4, 4 प्लस 2 6, 6 प्लस 2 8, 8 प्लस 2 10, 10 प्लस 2 12, 12 plus 2, 14, 14 plus 2, 16, and 16 plus 2, 18, 18 is our answer. आप लोगों के साथ फिंगर नहीं यूज किया, तो हमें फिंगर यूज करने की जरूरत ही नहीं पड़ी, वो तो हम इजीली कर सकते हैं, ठीक है। नाउ व्हाट वी डिड, वी डिड काउंट एंड ऐड, व्हाट वी डिड, काउंट एंड ऐड हॉरिजॉन्टली एज वेल एज वर्टिकली, मैम ने आपको दिखाया, शो किया, देन व्हाट आई शोड यू, काउंटिंग ग्रुप्स एंड ऐड, वो भी मैंने आपको दिखाया कि किस तरीके से करते हैं। नाउ दिस क्वेश्चन नंबर 1 एंड क्वेश्चन नंबर 2, दैट इज पेज नंबर 14 एंड 15 इज योर होमवर्क, यू हैव टू डू बाय योरसेल्फ जिस तरीके से मैंने दिखाया। एंड यस, आई विल सेंड यू द पीडीएफ ऑफ ऑल दीज टू पेपर्स, ओके।